We'll get into our last session for the day. फिलहाल अभी last session का वक्त है. Yes, and our last session will be taken by the senior pastor at APC, Pastor Ashish Raichur. हमारे पास senior pastor Ashish Raichur लेने वाले हैं. Fun fact, I have to say the fun fact, pastor. उनके बारे में एक मजेदार चीज हमें पता चली है. If you have any question about the Bible before going to ChatGPT or Google. Just look at Pastor Ashish. आपको अगर कोई भी डाउट है बाइबल के बारे में आप चैट जीपीटी गूगल नहीं सीधा उनके पास जाना. All right, over to you, Pastor. Thank you. Thank you. Thank you, guys. Okay, good evening, everyone. शुभ संध्या सभी को. Just want to take a moment to thank our pastors and church staff and our volunteers. They all worked together to host this Youth Missions Conference. So let's just thank, why don't you all stand up, pastors, church staff, volunteers, all of you, stand up. Those who have been helping with this, just go ahead, just stand up. Pastors, church staff, volunteers, just stand up, stand up. Come on, stand up. I just want to really appreciate all of you. Thank you so much. बहुत धन्यवाद. Thank you. बहुत धन्यवाद. And especially Pastor Net. Sorry, you have to translate. बहुत बहुत धन्यवाद सभी हमारे जो पासवान हैं और कलीसिया के जो कर्मचारी स्टाफ हैं और स्वयं सेवक हैं जिन्होंने सब मेहनत किया है इस सम्मेलन का आयोजन करने के लिए. Thank you so much. बहुत बहुत धन्यवाद. Especially thanks to Pastor Nancy Ramya who headed this whole thing, who coordinated everything. Why don't you stand up, Nancy? और खास करके पास्टर नैंसी रम्या जो है उन्होंने सभी चीज़ों का समायोजन किया और अगुवाई करते हुए इसका आयोजन किया उन्होंने. थैंक यू. थैंक यू सो मच. धन्यवाद. एंड ऑफ कोर्स अप्रिशिएट पास्टर जेम्स मोसेस. विदाउट हिज हेल्प ही केम ऑल द वे फ्रॉम नासिक. आई वाज देयर इन नासिक few weeks back aur kuch hafton pehle main nasik mein tha. So for 2 days he was interpreting for me aur 2 din ke liye meri anuvad kar rahe the. And then I said okay, we have to call him for the youth mission. Aur phir maine kaha ki maine unhe amantrit karna chahiye youth mission ke liye. So short notice he came and I think it's just being a blessing to us. And I want to thank all of you for coming. और मैं सभी को धन्यवाद देना चाहता हूँ आने के लिए. आप सभी आए हैं इसलिए एक दूसरे के लिए तालियां. This is the first time we are doing something like this. और ये कुछ पहली बार हम ऐसा कुछ कर रहे हैं. We are bringing young people from around the country. We are people from 10 states who are present here. और हम इस तरह से देश भर से सभी नवयुवकों को हम इकट्ठा कर रहे हैं. हम लोग 10 राज्यों से यहाँ पर आए हुए हैं. And our goal is to just serve the young people from different parts of our country, just impart into their lives. और हमारा ये बोझ है कि जो हमारे देश भर के जो नौजवान हैं उन्हें इकट्ठा करें, उनके जीवन में कुछ तो डाले और दे उन्हें भी. So throughout the year our teams from church, they go out to different parts of the country ministering. और जो साल भर में हमारे जो कलीसिया से अलग अलग जो बाहर जाते हैं सेवकाई करने के लिए देश में. But in this conference, what we're doing is we're bringing them here so that we could serve them. लेकिन इस सम्मेलन में हम उन सबको यहाँ पर ले आ रहे हैं जिससे कि हम उनकी सेवा कर सकें. So we've booked the same venue for next year. तो हमने अगले साल के लिए इसी जगह को हमने इसकी बुकिंग कर ली है. But we've done it in the month of October. लेकिन अगले साल अक्टूबर में होगा. So if you want to write the dates down, it's October 30th, 31st and 1st. और तो यदि आप तारीख दर्ज करना चाहते हैं तो अक्टूबर का 30, 31 और 1 नवंबर. So we already booked this venue. और हमने इसी जगह की बुकिंग की है. Youth missions will happen again next year. और अगले साल यूथ मिशन फिर से होगा. But our goal is to bring 500 people. लेकिन हमारा लक्ष्य है कि हम 500 को लेकर आएंगे. So this place can hold up to 500 people. और ये जो जगह है 500 लोगों को संभाल सकती है. So we will use this fully to maximum capacity. तो हम इसका पूरी तरह से इस्तेमाल करेंगे. And then we'll see where to go next right after that. और फिर हम आगे देखेंगे कि किस तरह से हम आगे बढ़ेंगे. Yeah, so just so keep those dates and do plan to come. We will be looking forward to bringing you here again next year. और उस तारीख को याद रखें और जरूर अगले साल आने की योजना करें. और हमारी इच्छा है कि आप आए अगले साल. So the theme for this year's conference. तो इस वर्ष के सम्मेलन के लिए जो विषय है
is living with purpose. और वो उद्देश्य के साथ जीना. And what we believe that God will do in each of our hearts. और हमारा ये विश्वास है कि परमेश्वर हमें से हर एक के दिलों में ये करें. Is to awaken us to this truth that God has a plan and a purpose for each of us. और इस सत्य के प्रति हम सबको जगा दे कि परमेश्वर के पास हमें से हर एक के लिए उसकी योजना है और उसका उद्देश्य है. Now my wife is sitting at the back. और उनकी पत्नी वहां पर पीछे बैठी है. I was just joking that this is going to be the 1773rd time she's hearing this message. और मैं सोच रहा हूं कि 1777वें बार ये संदेश को वे सुन रही है. Because I've been preaching the same message so many, many years. और क्योंकि मैं यही संदेश कितनी बार मैं ये बांटता रहा हूं कई सालों से. She's still sitting and listening. और वो फिर भी बैठे और सुन रहे हैं. But this is so important. लेकिन ये कितना महत्वपूर्ण है. To know that God has a purpose for my life. जानना कि परमेश्वर के पास मेरे जीवन के लिए एक उद्देश्य है. You know, you're not an accident. आप अपने आप ही नहीं आ गए यहाँ. You didn't come on the earth by accident. आप पृथ्वी पर अपने आप ही नहीं आ गए. But the sovereign God. लेकिन परम प्रधान परमेश्वर. Who calls every star by name. जो सभी तारों को नाम लेकर बुलाता है. He knows your name. वो आपके नाम को जानता है. And he created you with a purpose. और उसने आपका निर्माण किया एक उद्देश्य के साथ. He designed you for a purpose. उसने आपको रचाया है एक उद्देश्य के लिए. The way you are designed. जिस तरह से आपको रचाया गया है. With the skills, the gifts, the passions, the interests that you have. जो हुनर है, जो काबिलियत है, जो दिलचस्पी और रुचि है आपके अंदर, जो जोश है जो आपके भीतर. That mixed together was put by God himself. सब मिलकर मिलाकर परमेश्वर ने आपके अंदर डाला है. And he put you on the earth for a purpose. और उसने आपको पृथ्वी पर एक उद्देश्य के लिए रखा है. Amen. Amen. So lift your right hand up. तो अपना दाहिना हाथ उठाएं. Say, God created me. कहे परमेश्वर ने मुझे रचाया है. For a purpose. एक उद्देश्य के लिए. I am here. मैं यहां हूं. On this earth. इस पृथ्वी पर. For a purpose. एक उद्देश्य के लिए. I am not an accident. मैं अपने आप गलती से नहीं आ गया. I am God's dream. मैं परमेश्वर का स्वप्न हूं. Waiting to happen. जो वास्तव में होने का इंतजार कर रहा है. In English it sounds good. I don't know how it sounds when it's translated. In English it sounds nice. I'm waiting. I am God's dream. About to happen. और इंतजार कर रहा परमेश्वर का स्वप्न पूरा होने के लिए. Amen. Amen. That's who you are. और वही आप हो. And you need to believe it. और आपने उसे का विश्वास करना है. You need to believe. आपने उसे विश्वास करना है. Your life has meaning. आपके जीवन का एक अर्थ है. Your life has a God-given purpose. आपके जीवन में परमेश्वर द्वारा दिया गया उद्देश्य है. Amen. Amen. Your life has value. आपके जीवन को मूल का मूल है. Your life has significance. आपकी जीवन की खासियत है. Because God created you. क्योंकि परमेश्वर ने आपका निर्माण किया. We'll look at a few scriptures. Otherwise, you'll think he's just talking. और हम कुछ वचनों को देखेंगे, नहीं तो आपको लगेगा बोल रहा है, बोलते जा रहा हूँ. So, Psalm 139. हम देखते हैं भजन संहिता 139वां अध्याय. We'll just read that. Psalm 139, verse 16, please. भजन संहिता 139वां अध्याय. Psalm 139, verse 16. और 16 वचन. Your eyes saw my substance being yet unformed, and in your book they all were written, the days fashioned for me when as yet there was none of them. तेरी आँखों ने मेरे बेडोल तत्वों को देखा, और मेरे सब अंग जो दिन-दिन बनते जाते थे, वे रचे जाने से पहले तेरी पुस्तक में लिखे हुए थे. Just think about this. इसके बारे में सोचें. When you were being formed in your mother's womb. और जब आप आपकी माता के गर्भ में रचाए जा रहे थे. God knew you. परमेश्वर आपको जानते थे. And the psalmist David is saying. और भजन लिखने वाला यहाँ पर कह रहा है. All the days of my life were written in your book, even before your first day. और कह रहा है कि मेरे जीवन के सारे दिन जो है, तेरी किताब में उसके बारे में लिख दिए गए थे. पहला दिन से पहले. So even before you took your first breath of air,
और पहले आपने जो सांस ली उसके पहले भी God had a plan for you. परमेश्वर के पास आपके लिए एक योजना थी. He had a purpose for you. उसने आपके लिए उद्देश्य रखा. Even before you came onto the earth. इस पृथ्वी पर आप आने से पहले. Amen. Amen. And so, our responsibility is to find out what did God create me for. And to fulfill that purpose. और हमारी जिम्मेदारी है कि जानना कि परमेश्वर ने किस उद्देश्य के लिए मेरा निर्माण किया है और उस उद्देश्य को जानना है हमने. Amen. Amen. और उसे पूरा करना है. But God knows that. लेकिन और परमेश्वर जानता है उसे. He is not waking up every morning saying, "Okay, let me figure out what are you going to do today. I don't know." और परमेश्वर ऐसा नहीं सुबह उठकर कह रहा है मुझे पता नहीं कि तुम क्या करने वाले आज पता नहीं मुझे. No. ना ना. Even before you were born. आपका जन्म होने से पहले God had a plan for your life. परमेश्वर के पास आपके जीवन के लिए योजना थी. Amen. Amen. We look at two verses in the New Testament. हम नए नियम में दो वचनों को देखते हैं. Philippians chapter 3. फिलिपियों का तीसरा अध्याय. And by the way, nothing I'm saying today is new. All right, it's already in print if you want. और ये बता दो कि जो मैं कह रहा हूँ कुछ नई बात नहीं है, छप चुका है ये. Here in this book, but before this book, it was in the Bible. और इस किताब में है, लेकिन इस किताब में जाने से पहले बाइबल में था ये. Okay, so Philippians chapter 3. फिलिपियों का तीसरा दूसरा अध्याय. Verse 12. और 12 वचन. Notice what the apostle Paul is saying. देखिए यहाँ पर प्रेरित पौलुस क्या कह रहे हैं. Philippians 3 verse 12. फिलिपियों का तीसरा अध्याय 12 वचन. He says, "Not that I have already attained or I'm already perfected, but I press on." That I may lay hold of that for which Christ Jesus has laid a hold of me. यह मतलब नहीं कि मैं पा चुका हूं या सिद्ध हो चुका हूं पर उस पदार्थ को पकड़ने के लिए दौड़ा चला जाता हूं जिसके लिए मसीह यीशु ने मुझे पकड़ा है. So what is Paul saying? तो पौलुस क्या कह रहा है? He says, I am pressing because I want to lay a hold of the purpose for which Jesus laid a hold of me. और पौलुस क्या कह रहा है कि मैं आगे बढ़ता चला जा रहा हूं क्योंकि मैं उस उद्देश्य को पकड़ना चाहता हूं जिसके लिए यीशु मसीह ने मुझे पकड़ लिया है. Amen. Amen. So put your right hand up. अपना दाहिना हाथ उठाएं. Say, Jesus laid a hold of me for a purpose. और कहे कि यीशु मसीह ने मुझे पकड़ लिया एक उद्देश्य के लिए. Say it again. Jesus laid a hold of me. For a purpose. फिर से बोलिए यीशु ने मुझे पकड़ लिया है एक उद्देश्य के लिए. Amen. Amen. So he didn't say, come, we'll sit down and eat jalebi. और उसने ये नहीं कहा कि आ जा और हम बैठकर जलेबी खाएंगे. No, he had a purpose for you. No, उसके पास एक उद्देश्य है आपके लिए. He has places that he wants you to go. और उसके पास ऐसी जगह है जहाँ पर वो चाहता है कि आपने जाना है. He has people that he wants you to meet. और उसके पास ऐसे लोग हैं जहाँ चाहता है कि आप उनसे जाकर मिलें. He has lives that he wants you to touch. और उसके पास ऐसे जीवन है जिसकी वो चाहता है कि आप जाकर उन्हें छुएं. He has things that he wants you to do. और उसके पास ऐसी चीजें हैं जो चाहता है कि आप करें. He has a purpose. उसके पास उद्देश्य है. And Paul is saying, that's why I'm living. और पौलुस कह रहा है कि इसके लिए ही मैं जी रहा हूं. I want to lay a hold of that purpose. मैं उस उद्देश्य को पकड़ लेना चाहता हूं. Right. So let's all say this together. So first, I'm living. सब मिलकर कहें मैं जी रहा हूं. To lay a hold of that purpose. उस उद्देश्य को पकड़ लेने के लिए. That's why we are here. We want to fulfill the purpose of God for our lives. और इसलिए यहाँ पर है कि हम परमेश्वर के उद्देश्य को पकड़ लें उसे पूरा करने के लिए जो परमेश्वर ने रखा है. We're not living for anything else. हम किसी और चीज के लिए नहीं जी रहे हैं. You give me anything else. कोई भी बात हो. I'm not interested. मुझे उसमें कोई दिलचस्पी नहीं है. One thing I am interested. लेकिन एक बात है जिसमें मैं दिलचस्पी रखता हूँ. I want to lay a hold of that for which Christ laid a hold of me. और मैं उस चीज को पकड़ लेना चाहता हूँ जिसके लिए यीशु मसीह ने मुझे पकड़ लिया है. Amen. Amen. Not interested anything else. और कोई और बात में दिलचस्पी नहीं है. I want that purpose. मुझे उद्देश्य चाहिए. I want to fulfill that. मुझे उस उद्देश्य को पूरा करना है. I want to complete it. मैं उसे पूरा करना चाहता हूँ. That's why I'm here. और इसलिए मैं यहाँ पर हूँ. That's why you are here. इसलिए आप यहाँ पर हो. Amen. Amen. Another interesting verse is in Ephesians chapter 2. और एक और दिलचस्प वचन है इफिसियों के दूसरे अध्याय में. And verse 10.
और दसवें वचन में Ephesians 2 verse 10 इफिसियों का दूसरा अध्याय और दसवां वचन Paul writes, he says, we are his workmanship created in Christ Jesus for good works which God prepared beforehand that we should walk in them. और यहां पर पौलुस कहता है दसवें वचन में क्योंकि हम उसके बनाए हुए हैं और मसीह यीशु में उन भले कामों के लिए सृजे गए हैं जिन्हें परमेश्वर ने पहले से हमारे करने के लिए तैयार किया है. So you are in Jesus. तो आप यीशु में हैं. And what is Paul saying? और पौलुस क्या कह रहा है? God prepared beforehand. परमेश्वर ने पहले से तैयार करके रखा है. Good works. भले कार्य. For your life. आपके जीवनों के लिए. He already planned. He already planned it. और उसने पहले योजना की थी. The good works he wants you to do. और वो भले अच्छे काम जो वो चाहता है कि आपने करना है. And now what? We are just walking in those good works. और अब क्या हो रहा है? हम सिर्फ उन भले कामों में चलते जा रहे हैं. He planned it. उसने योजना की. Now we have to walk in it. और हमने उसमें सिर्फ चलना है. Fulfill it. उसे पूरा करना है. Are you understanding? आपको समझ में आ रहा है? So let's say this together. There are good works. मिलकर बोले अच्छे काम हैं. That God has already planned. That I should walk in them. जिसे परमेश्वर ने पहले से योजना की है जिससे कि मैं उसमें चल सकूं. Let's try it again. There are good works that God has already prepared for me to walk in. बहुत सारे भले कार्य है जो परमेश्वर ने पहले से तैयार किया है जिससे कि मैं उसमें चल सकूं. आमेन. आमेन. This is amazing. ये बहुत ही अद्भुत आश्चर्यचकित करने वाली बात है. You are in Jesus. आप यीशु में हो. And God has already prepared beforehand good works that He wants you to walk in. और परमेश्वर ने पहले से तैयार करके रखे हैं उन भले कामों को जिसमें कि आप उसमें चल सको. So we must pray. इसलिए हमने प्रार्थना करना है. God, what are those good works you want me to do? परमेश्वर कौन से वो भले काम है जो तू चाहता है कि मैंने करना है? What are those things you want me to do here? कौन सी वो बातें जो तू चाहता है कि मैं करूं यहाँ? And help me to do it. और मेरी मदद कर उसे करने के लिए. Now that's the difficult part. और यही जो है मुश्किल भाग है. But where does it start? लेकिन ये कहाँ से शुरू होता है? By believing that God has a plan for your life. ये विश्वास करने से कि परमेश्वर के पास आपके जीवन के लिए योजना है. Believe it. विश्वास करें. You were created by God for a purpose. आपको निर्माण किया गया परमेश्वर के द्वारा एक उद्देश्य के लिए. There's a purpose for which Jesus laid a hold of you. और एक उद्देश्य है जिसके लिए यीशु ने आपको पकड़ लिया है. And there are good things He has already planned for you to do. और भले कार्य जिसे करने के लिए पहले से उसने योजना की है. And that's what you're living for. और उसके लिए आप जी रहे हो. Amen. Amen. Got to believe it. विश्वास करें उसे. And you got to live life from that perspective. और उस नजर वही नजरिया रखकर आपने जीवन जीना है. Now we have to discover what God has for us. और परमेश्वर ने जो हमारे लिए रखा है हमने उसको जानना है, खोजना है. And then we have to walk with wisdom and courage and faith and make it happen. और फिर हमने बुद्धि के साथ, साहस के साथ, विश्वास में रहकर चलना है और उसे पूरा करना है. Because there's the devil who doesn't want you to fulfill God's purpose. क्योंकि वहाँ पर शैतान है, वो नहीं चाहता है कि परमेश्वर को आपके उद्देश्यों को पूरा करो. There may be people who don't want you to, or who become an hindrance or fulfilling God's purpose. और कुछ लोग भी हो सकते हैं जो आपके रुकावट का कारण बन सकते हैं परमेश्वर के उद्देश्यों को पूरा करने के बीच में. And there are all kinds of other attractions in the world that are trying to draw us away. और संसार में बहुत सारी अलग चीजें जो हमें आकर्षित कर रही है हमारा ध्यान भटकाने के लिए. So we must have a single-minded focus. तो हमारी एकाग्रता से एक लक्ष्य ध्यान पूर्वक होना चाहिए. This is what I'm living for. किसके लिए ही मैं जी रहा हूँ. This is what Jesus
laid a hold of me for. और इसी के लिए यीशु मसीह ने मेरे जीवन को पकड़ लिया है. This is what God called me to do. और यही करने के लिए परमेश्वर ने मुझे बुलाया है. And no man, no devil, and no situation is going to stop me. और कोई मानव ना शैतान ना कोई स्थिति मुझे रोक पाएगी. Amen. Amen. We have to live with an attitude. और हमारे अंदर वो स्वभाव या जज्बा लेकर जीना है. Good attitude. अच्छा जज्बा, अच्छा स्वभाव. This is why I'm here. इसलिए मैं यहाँ पर हूँ. Amen. Amen. So, what we want to do is, in these 3 days, encourage us and share with us a little bit about how to understand that purpose. और इन तीनों में करना चाहते कि हम आपको प्रोत्साहित करना चाहते और मदद करना की कोशिश करना चाहते कि इस उद्देश्य को कैसे समझे. And build something into us so that we can actually go out and fulfill that purpose. कि हमारे अंदर कुछ ऐसे बातों को डाल दे जिससे कि हम बाहर जाकर उस उद्देश्य को पूरा कर सकें. That's why we're looking at the lives of different men and women. और इसलिए हम विभिन्न स्त्रियों और पुरुषों के जीवनों को देख रहे हैं. And today we heard about Samson. और आज हमने शिमशोन के बारे में सुना. He was raised by God for a purpose. और परमेश्वर ने उसे छूट दी थी एक उद्देश्य के लिए. To be a deliverer. कि एक छुड़ाने वाला बन सके. We heard about Ida Scudder. हमने आइडा स्कडर के बारे में सुना. Can you imagine? क्या आप सोच कल्पना कर सकते हो? The hospitals he started. और जो अस्पतालों की जिसने उसने शुरुआत की. More than 100 years ago, or close 100 years ago. लगभग 100 साल पहले. Today is one of the biggest hospitals in Asia. और आज एशिया खंड में सबसे बड़े अस्पतालों में से एक है. When you, if you had gone and asked Ida Scudder, Ida Scudder, do you think one day this hospital will be the biggest among the big? She was not think. She may not have seen what God was going to do. और यदि आप उस समय आइडा के पास जाते और कहते कि क्या आपको लगता है कि जो अस्पताल आपने बनाया एक दिन एशिया का बड़ा अस्पताल बन जाएगा? शायद वो देख नहीं पाए होगी परमेश्वर क्या करने जा रहा था. But look what God has done. लेकिन देखो परमेश्वर ने क्या किया. Amen. Amen. We heard about Esther. और फिर हमने एस्थर के बारे में सुना. An orphan girl. और एक अनाथ लड़की. No promise for a great future. और एक भले एक सुंदर भविष्य के लिए कोई वादा नहीं है. She could have said, "Oh, yo, I'm an orphan." वो शायद शुरुआत में कहती, "Oh, yo, मैं एक अनाथ हूँ." But God took an orphan girl. लेकिन परमेश्वर ने एक अनाथ लड़की को उठाया. Made her a queen. उसे एक रानी बनाया. And she delivered a nation. और उसने एक राष्ट्र को छुड़ाई. That same God is working in your life. और वही परमेश्वर आपके जीवनों में भी काम कर रहा है. The God of Samson is your God. शिमशोन का परमेश्वर आपका परमेश्वर है. The God of Ida Scudder is your God. और आइडा स्कडर का परमेश्वर आपका परमेश्वर है. The God of Esther is your God. एस्थर का परमेश्वर आपका परमेश्वर है. Amen. Amen. And he's waiting to do the same thing through you. और वो इंतजार कर रहा है कि वही काम आपके द्वारा करना चाहे. He's waiting to do bigger things and greater things. और वो आपके द्वारा बड़े काम और महान काम करना चाहता है. But you and I must believe. वो इंतजार कर रहा है लेकिन आपने और मैंने विश्वास करना है. That God can do it. कि परमेश्वर कर सकता है. Through my life, through मेरी जीवन के द्वारा, आपके जीवन के द्वारा. Amen. Amen. The good thing is. और अच्छी बात यह है. Is that God reveals His plans for us? कि परमेश्वर उसकी योजनाओं को हमारे सामने प्रकट करता है. How terrible it would be if God said, "I have a wonderful plan for you, but I won't tell you." और कितनी भयंकर बात होती यदि परमेश्वर कहता, मेरे पास सुंदर योजनाएं आपके लिए, लेकिन मैं तुम्हें नहीं बताऊंगा. All the best. आपके साथ भला हो. But it'll be terrible. बहुत ही बुरी बात होती है. But the good news is, लेकिन खुशखबर यह है. God wants to reveal that plan. परमेश्वर आपके सामने उसकी योजना को प्रकट करना चाहता है. To you. आपके सामने. Let's go look at 1 Corinthians chapter 2. पहले कुरिन्थियों का दूसरा अध्याय देखें. And verses 9 and 10. और 9 और 10 वचन. I like to preach here in the youth missions. और मुझे यूथ मिशन में प्रचार करना अच्छा लगता है. Because I don't have PowerPoint. क्योंकि मेरे पास में PowerPoint नहीं है. So much liberty. कितनी आजादी है. Every Sunday I have to make PowerPoint. हर रविवार मुझे PowerPoint बनाना पड़ता है. But I have to follow the points. लेकिन क्योंकि उन points, उन मुद्दों के अनुसार ही मुझे चलना पड़ता है. So it's like being under law. और एक नियम के नीचे रहकर काम करने जैसा. Now it's under grace.
अब मैं अनुग्रह की दिशा, एनी डायरेक्शन, अब मैं किसी भी दिशा में जा सकता हूँ. सिर्फ हंसाने के लिए जोक है. First Corinthians chapter 2. पहले कुरिन्थियों का दूसरा अध्याय. Verses 9 and 10. 9 और 10 वचन. Paul is saying, as it is written, eye has not seen, nor ear heard, nor has it entered into the heart of man the things which God has prepared for those who love him, but God has revealed them to us through his Spirit. For the Spirit searches all things, yes, the deep things of God. और यहाँ पर पौलुस कहता है, परंतु जैसा लिखा है, जो बातें आँख ने न देखी और कान ने नहीं सुनी और जो बातें मनुष्य के चित्त में नहीं चढ़ी, वे ही है जो परमेश्वर ने अपने प्रेम रखने वालों के लिए तैयार किया है, परंतु परमेश्वर ने उनको अपने आत्मा के द्वारा हम पर प्रकट किया, क्योंकि आत्मा सब बातें वरन परमेश्वर की गूढ़ बातें भी जानता है. Just think about this. इसके बारे में सोचें. Eyes have not seen. आँखों ने कभी देखा नहीं. Ears have not heard. कानों ने कभी सुना नहीं. Man has not imagined. मानव ने अपने चित्त में कभी सोचा भी नहीं, कल्पना भी नहीं किया. The things God has prepared. उन चीजों के बारे में जिन्हें परमेश्वर ने तैयार किया है. For those who love him. उनके लिए जो उससे प्रेम करते हैं. Amen. Amen. You know, when you are feeling totally useless. और आपको जब लगता है कि आप पूरी तरह से बेकार हो. When you feel like life has no meaning. आपको जब लगता है कि मेरे जीवन का कोई अर्थ ही नहीं है. Have the faith and the courage to say, what eyes have not seen, ears have not heard, what man has never imagined, such things God has prepared for me because I love him. और उस समय में विश्वास रखकर ये साहस जुटाए और ये कहें, किसी आंख ने न देखा, किसी कान ने न सुना, किसी मानव के चित्त में भी कल्पना नहीं हुई, उससे बढ़कर परमेश्वर ने मेरे लिए बातें रखे करने के लिए. Amen. Amen. Let's say it together. मिलकर कहें. Put some attitude. Put on some attitude. उसके अंदर थोड़ा सा थोड़ा जज्बा दिखाएं. Put your shoulders out. अपने कांधों को चौड़ा करें. Some attitude. और थोड़ा सा जज्बा दिखाएं. Say this with me. What eyes have not seen. कहे. जो आँखों ने नहीं देखा. What ears have not heard. जो कानों ने नहीं सुना. What man has not imagined. जो मानव ने कल्पना भी नहीं किया. Such things God has planned for me. ऐसी चीजों की परमेश्वर ने मेरे लिए योजना की है. Because I love him. क्योंकि मैं उससे प्रेम करता हूं. Amen. Amen. Say it. बोलिए. Doesn't cost anything, only little faith. इसके लिए कुछ कीमत देने की जरूरत नहीं, सिर्फ थोड़े विश्वास की जरूरत है. That's all. उतना ही काफी है. So when you're feeling down, तो जब आपको निचला महसूस हो रहा है आत्मा में, बोलिए इतना. Somebody talks bad about you, आपके बारे में कोई बुरा बोलता है. So excuse me, I need to go to toilet. उनसे कहना, थोड़ा दो मिनट मुझे टॉयलेट जाना है. You go to the toilet. टॉयलेट में जाओ. Close the door. दरवाजा बंद करो. Say, what eyes have not. शोरों से कहो, जो आंखों ने नहीं देखा. What ears have not heard. जो कानों ने नहीं सुना. Man has not imagined. और मानव ने इसकी कल्पना भी नहीं की. Such things God has prepared for me. ऐसी बातें परमेश्वर ने मेरे लिए तैयार करके रखा है. दरवाजा भी कड़कड़ाने लगे. So why you have to go to toilet? अब पूछा जाएगा कि आप क्यों गए टॉयलेट? Because you don't want that person to hear. They'll think you're gone. मूर्खता. हम नहीं चाहते कि आप जो कहने जा रहे हो वो व्यक्ति सुनकर सोचे ये थोड़ा ऊपर गड़बड़ हो गया है. See, Jesus said, "Don't throw your pearls before swine." अब देखिए, यीशु ने कहा है कि जो सुअर के सामने मोतिया न फेंको. They won't know what to do with it. उन्हें समझ में नहीं आएगा मोतिया लेकर क्या करना है. Right, so this is for you. तो ये सिर्फ आपके लिए है. You got to say it. आपने कहना है. Sometimes just to make the devil mad, say it loudly in his face. और कभी-कभी शैतान को थोड़ा दूर हटाने के लिए उसके सामने बोलिए. Devil, I want you to listen to something. कह शैतान, रुक, मैं तुझे कुछ. Give me both your ears. Oh Lucifer, lend me your ears. Okay, oh Lucifer, मुझे तेरे कान दे. What eyes have not seen. जो आँखों ने नहीं देखा. What ears have not heard. जो जिसे कानों ने नहीं सुना. What man has not imagined. जिसके बारे मानव ने कोई कल्पना नहीं की. God has prepared such things for me. परमेश्वर ने मेरे लिए ऐसे कामों को तैयार कर रखा है. It is written in 1 Corinthians chapter 2 verse 9. और पहले कुरिन्थियों के दूसरे अध्याय और 9 वचन के अनुसार पराजित हो जाए. Amen. Amen. We need to speak that way. इस तरह से बोले.
Because it's the word of God. क्योंकि परमेश्वर का वचन है. This is truth. और ये सच है, सत्य है. We have to believe it. हमने इस पर विश्वास करना है. Amen. Amen. And then the next verse is so beautiful. और उसके बाद जो अगला वचन कितना सुंदर है. Verse 10. दसवां वचन. But God has revealed them to us by His Spirit. लेकिन परमेश्वर ने उसे हमारे सामने प्रकट कर दिया है उसकी आत्मा के द्वारा. Because the Holy Spirit knows everything. क्योंकि पवित्र आत्मा सब कुछ जानता है. Amen. Amen. So God is not keeping us in the dark. तो परमेश्वर हमें अंधेरे में नहीं रख रहा है. He's revealing them to us. उसने हमारे लिए प्रकट कर दिया है. So look, I'll tell you. देखो मैं आपसे कहूंगा. I'll tell you. मैं आपसे कहूंगा. Step by step. एक कदम के बाद दूसरा कदम बताऊंगा. I'll reveal to you. मैं तुम्हारे सामने प्रकट करूंगा. Just walk in it. सिर्फ उसमें चलते जाओ. Amen. Amen. And so God works very uniquely in each of our lives. तो परमेश्वर बड़े अनोखी रीति से काम करता है हमें के प्रत्येक जीवनों में. To lead us. हमारी अगुवाई करने के लिए. To guide us. हमारे मार्गदर्शन करने के लिए. And to lead us into the works He has planned for us. और उन कामों में हमारी अगुवाई करने जिसकी योजना उसने हमारे लिए की है. Amen. Amen. But God told His people something. लेकिन परमेश्वर ने लोगों से कहा. Don't be like the donkey. कि गधे के समान ना हो जाओ. Don't be like the horse. ना ही घोड़े के समान बनो. Donkey doesn't move. गधा जो है जगह से हिलता ही नहीं है. Horse runs anywhere it wants. और घोड़ा मन चाहे वहां दौड़ने लगता है. It is in the Bible. ये शास्त्र में लिखा है. I'm not making it up. Psalm 32. मैं अपनी कुछ नहीं बना रहा हूं कहानी. Psalm 32. Sometimes you think, oh, he's just making something up. आप सोच रहे होगे कि कुछ तो अपनी कुछ बातें बना रहे. नहीं नहीं. Psalm 32. भजन संहिता यहाँ पर 32वां अध्याय. Verses 8 and 9. वचन 8 और 9. Psalm 32. भजन संहिता 32वां अध्याय. Verse 8 and 9. वचन 8 और 9. That is what God says. देखिए परमेश्वर क्या कह रहे हैं यहाँ पर. I will instruct you and teach you in the way you should go. I will guide you with my eye. Do not be like the horse or like the mule, which have no understanding. Which must be harnessed with bit and bridle, else they will not come near you. और यह प्रवचन कहता है, परमेश्वर कह रहे हैं, मैं तुझे बुद्धि दूंगा और जिस मार्ग में तुझे चलना होगा उसमें तेरी अगुवाई करूंगा. मैं तुझ पर कृपा दृष्टि रखूंगा और सम्मति दिया करूंगा. तुम घोड़े और खच्चर के समान न बनो जो समझ नहीं रखते. उनकी उमंग लगाम और रास से रोकनी पड़ती है, नहीं तो वे तेरे वश में नहीं आने के. So tell your neighbor, don't be like the horse. तो अपने पड़ोसी से कहिए, घोड़े के जैसे ना बनो. Don't be like the donkey. ना ही गधे के जैसे बनो. God wants to lead us. परमेश्वर हमारी अगुवाई करना चाहता है. He's saying, I'll guide you with my eye. वो कहता है कि मैं मेरी आंखों से मैं तेरी तेरा मार्गदर्शन करूंगा. But please. लेकिन कृपया. Don't be like the horse. घोड़े की तरह ना बनो. And don't be like the donkey. और गधे की तरह भी ना बनो. Because sometimes we run somewhere, then we say, God, I don't know, where are you? और क्योंकि कभी कभार हमें से कहीं भी भाग जाते, दौड़ कर कहते, फिर कहते, परमेश्वर नहीं पता आप कहाँ हो. Horse like the horse, you've gone somewhere. और speed you. और घोड़े की तरह बेलगाम निकल गए अपनी इच्छा अनुसार. Then suddenly, so where am I? और फिर सोच रहे कहाँ पहुँच गया हूँ मैं. So don't be like the horse. तो घोड़े की तरह ना बनो. And don't be like the donkey. और गधे के जैसे भी ना बनो. I'm waiting, God. I'm waiting. मैं इंतजार कर रहा हूँ परमेश्वर, इंतजार कर रहा हूँ. Cousins, let's go. परमेश्वर कह रहा है चल. I'm waiting. मैं इंतजार कर रहा हूँ. So don't be like the donkey. तो गधे के जैसा भी ना बनो. God says, let's go. You go. तो परमेश्वर जब कह रहा है चलो तो साथ चलें. Amen. Amen. So we have to learn to walk with God. तो हमने परमेश्वर के साथ चलना सीखना है. To enter into His plans and His purposes. उसकी योजना और उसके उद्देश्यों में प्रवेश करने के लिए. So there are 9 ways we are going to. I'm going to mention 9 things. तो 9 बातें जो मैं आपके सामने रखने वाला हूँ. They're in this book. I don't know whether we have this book. Do we have it? Yeah, okay. She said yes. Hindi and English. English, Hindi.
Okay, fine. You talk to Hannah. Is this right? ये किताब है जो भाषा में हैना से पूछ लीजिए. I was thinking of telling, but anyway, it's fine. This book I think is available, right? Anyway, in this book we mention 9 signposts, 9 ways in which God guides us. और हमने इस किताब में 9 बातों को दिखाया है कि किस जिस प्रकार से परमेश्वर हमारा मार्गदर्शन करते हैं. Now many of you would have already heard this because I'm sure your pastors would have taught to you or you have. Heard it somewhere. और आप सब में से कई लोगों ने इसको सुना होगा, शायद आपके पासवानों ने आपको सिखाया होगा, या कई आपने सुना होगा. But in these 3 days, लेकिन इन 3 दिनों में, we're going to share this with you. और हम आपके साथ में बांटने वाले हैं. Then on Friday morning, और फिर शुक्रवार सुबह, we're going to have a time where I want you to put all this together and write down what you feel. God's purpose for your life is. और मैं चाहूंगा कि आप इन सभी बातों को इकट्ठा करके आप लिखें कि परमेश्वर ने आपके जीवन के लिए कौन सा उद्देश्य रखा है. So that when you leave this place, जिससे कि जब आप यहाँ से निकलकर जाओगे इस जगह से, on Friday, शुक्रवार को, you will leave with a sense of purpose, divine purpose. आप एक दैवीय अलौकिक उद्देश्य को साथ में लेकर जाओगे. That God would put that into your heart. जो जिसे परमेश्वर आपके हृदय में डालेगा. So when you leave, तो जब आप यहाँ से निकलोगे, you have an understanding. तो आपके अंदर एक समझ आई है. This is what God is doing in my life. और यही परमेश्वर मेरे जीवन में काम कर रहा है. And this is what He wants to do in the remainder of my life. और मेरे बाकी दिनों में परमेश्वर ये चाहता है कि मैंने ये करना है. Now don't worry about time in the sense that you say, Pastor, I wish I heard this 10 years ago. अब इस समय के बारे में चिंता न करें. आप कहेंगे कि पास्टर काश मैंने 10 साल पहले इसे सुना था. होता चिंता न करें. God is greater than time. क्योंकि परमेश्वर समय से भी बड़ा है, महान है. What may normally take 10 years, he can do it in 10 days. और जो साधारण रूप से जिसे करने में 10 साल लगते हैं, वो उसे 10 दिन में पूरा कर सकता है. He is greater than time. वो समय से बड़ा है. This is not to say you go waste time. I'm just saying, don't be worried in case you feel you don't have enough time. और ये नहीं कहना चाहता हूँ कि आप जाकर अपना समय जाया करें. ना सिर्फ ये आप सोच रहे होंगे कि अरे मेरा समय चला गया 10 साल. ना ऐसा ना सोचे. Don't worry about mistakes that may have been made in the past. और जो आपने गलतियां की बीते हुए दिनों में, उसके बारे में चिंता न करें. God is greater than our mistakes. परमेश्वर हमारी गलतियों से भी बड़ा है. Amen. Amen. That's why He's God. और इसलिए वो परमेश्वर है. He can fix anything. वो कोई भी बिगड़ी बात को ठीक कर सकता है. Right? ठीक है. So don't be worried about mistakes. तो गलतियों के बारे में चिंता न करें. What matters is from now till your last day. और क्या कौन सी बात मायने रखती है इस वक्त से आपके अंतिम दिन तक. From now till the end, you want to live with divine purpose. और आज से लेके अंत तक के लिए हम अलौकिक उद्देश्य को लेकर जीना चाहते हैं. Amen. Amen. We can't do anything about the past. बीते हुए कल के बारे में हम कुछ नहीं कर सकते हैं. It's already gone. वो तो चला गया. Leave it. छोड़ दे उसे. From now till your last moment on earth, you want to live with divine purpose. और अब से लेकर पृथ्वी पर के आपके आखिरी क्षण तक आप अलौकिक उद्देश्य को लेकर जीना चाहते हैं. And you want to walk in the good things God has prepared for you. और उन भले कामों में आप चलना चाहते हो जिसकी तैयारी परमेश्वर ने आपके लिए की है. And the things which eyes haven't seen, which ears haven't heard, which man hasn't imagined, you want to bring it in to the earth. और जो बातें जिन आंखों ने नहीं देखा, जिन्हें कानों ने नहीं सुना, ना ही मानव ने कल्पना की, इसके बारे में उन बातों को पृथ्वी पर लाना चाहते हैं. Amen. Amen. And people look at you and say, "This is the Lord's doing." और लोग आपके पास देखकर कहेंगे, ये प्रभु का किया हुआ कार्य है. This is the Lord's doing. ये प्रभु का कार्य है जो हो रहा है. Amen. Amen. How many of you want to live like that? कितने लोग इस तरह का जीवन जीना चाहते हैं? Amen. We all want to live like that. हम सब इस तरह से जीवन जीना चाहते हैं. Amen. Amen. So, what are these 9 signposts that we need to look at? और ये 9 ऐसे चिन्ह कौन से हैं जिन्हें हमें देखना है, दिशा के चिन्ह. The first one is very simple. पहला बहुत ही सरल है. It's the word of God. वो है परमेश्वर का वचन. God will never lead you and me to do something against His written word. परमेश्वर कोई भी ऐसा काम करने के लिए हमारी अगुवाई नहीं करेगा जो उसके वचन में न लिखा हो या उसके विरोध में हो. The Holy Spirit told me. कोई कहता है पवित्र आत्मा ने उसे कहा. I must become the biggest drug smuggler. कि मैंने इस पृथ्वी का सबसे बड़ा ड्रग की तस्करी करने वाला बनना चाहिए. Pastor, pray for me. पास्टर मेरे लिए प्रार्थना करो. And I promise to give you personally 20%. और मैं वादा करता हूँ कि मेरे बिजनेस के बाद 20% मैं आमदनी आपको दूंगा.
से ड्रग स्मगलर ड्रग नशीली पदार्थ का तस्करी करने वाला नो गॉड विल नॉट लीड अस टू डू एनीथिंग दैट कॉन्ट्रडिक्ट्स हिज वर्ड और परमेश्वर हमें कुछ ऐसा करने की अगुवाई नहीं करेगा जो उसके वचन के विरोध में हो राइट ठीक है फर्स्ट थिंग सो पहली बात व्हाटएवर God is going to lead you to do on the earth. It'll always be aligned to His scriptures. To His कोई भी बात जो परमेश्वर आपको पृथ्वी पर करने के लिए उसकी अगुवाई करेगा, वो हरदम उसके बारे में वचन में दर्ज होगा. Second thing. दूसरी बात. We recognize what I just call as seeds in your life. और दूसरी बात जो मैं कहता हूँ वो है कि हम हरदम आपके जीवन में बीज जो है उसको हम पहचानते हैं. See. When the Lord Jesus taught many things, और हम देखते हैं जो प्रभु यीशु ने बहुत सारी बातें सिखाई. One of the things he tried to get us to understand is that the kingdom of God is like a seed. और एक बात जो प्रभु यीशु ने चाह कि हम समझे वो है कि परमेश्वर का राज्य एक बीज के समान है. He mentions this in Mark chapter 4. और मरकुस के चौथे अध्याय में इसके बारे में उसने कहा है. He said it's a small. He said it's like a mustard seed. और ये कहता है एक छोटी सी राय के बीज के समान है. It's such a small seed. वो इतना छोटा सा बीज है. But when you put it in the ground. लेकिन जब उसे मिट्टी में डाल दो. It grows and becomes a big plant. वो बढ़कर एक बड़ा पौधा बन जाता है. And the birds of the air come and nest in it. और फिर जो हवा से पंछियां आती है और आकर उसका अपना घर बनाती है उसमें. What's he saying? उसने क्या कहा? One of the ways in which God works, He uses the seed principle. और कुछ तरीकों में से एक तरीका जिसका इस्तेमाल परमेश्वर करता है वो है बीज का सिद्धांत. That means when He gives us something, He gives it to us like a seed in seed form. इसका मतलब है कि जब वो हमें कुछ करने के लिए देता है वो एक बीज के स्वरूप में होता है. But that seed has potential. लेकिन उस बीज में बड़ी ताकत और क्षमता है. Inside the seed is the promise of something big and great. और उस बीज के अंदर जो है कुछ बड़ी बात की प्रतिज्ञा और बड़ी चीज की बात छिपी हुई है. Now many of us may have you know seen some seeds. और हम में से कईयों के पास में ऐसे अलग-अलग कुछ बीज होंगे. Tomato seed. टमाटर के बीज. Tamarind seed. इमली की बीज. You look at it. उसके पास देखें. Small thing. छोटे से है. It's dry. सूखा है. Looks lifeless. It doesn't move on its own. और ऐसा दिखाई पड़ता कि अपने आप वो चल भी नहीं सकता है. It doesn't seem very promising. और देखते हुए ऐसा दिखता नहीं कि इसमें कुछ होगा. But in that seed, लेकिन उस बीज के भीतर is the potential for a big tree. उसमें क्षमता है कि बढ़कर एक बड़ा पेड़ बन सकता है. Is that correct? सही है कि नहीं? That seed has to, once it's put in the ground and taken care of. It'll grow, it'll produce a lot of fruit, a lot of good things will happen. और जब उस बीज को जमीन में डाल दिया जाता है तो फिर एक बार वो बढ़ेगा और बड़ा पेड़ बन जाएगा और बहुत सारे फल ले आएगा और बहुत सारी बातें उसके द्वारा हो सकती हैं. And Jesus said, the kingdom of God is like that. और यीशु ने कहा कि परमेश्वर का राज्य ऐसा ही है. That's how God works. इसी तरह से परमेश्वर काम करता है. So when God gives you and me certain things in life, He doesn't give it to us like a big tree. और जब परमेश्वर आपको और मेरे जीवन में कुछ बातें देता है तो हमें बड़े पेड़ के समान नहीं दे देता. He gives you a small seed. आपको छोटा सा बीज देता है. You may say, क्या दिया है भगवान? You say, what have you given me, Lord? Hey, it's got promise. उसके अंदर प्रतिज्ञा है. It's got potential. उसके अंदर क्षमता है. This is a big tree waiting to grow. एक बड़ा पेड़ है जो बढ़ने के इंतजार में है. Right now it looks like a seed. इस वक्त छोटा सा बीज है. But God gives you seeds. लेकिन परमेश्वर आपको विभिन्न बीज देता है. So you can look back in your life. तो आप अपने जीवन की ओर पीछे मुड़कर देख सकते हो. Think about the seeds God may have given you. और उन बीजों के बारे में सोचो कि परमेश्वर ने आपको दिया होगा. By seeds I mean maybe God, I'm talking about opportunities that you received that other people didn't have. और जब मैं बीच कह रहा हूँ, शायद ऐसे कुछ मौके होंगे जो आपको मिले और इतर लोगों को नहीं मिले वैसे मौके. We're talking about maybe people who came into your life that other people didn't have. और हम बात कर रहे हैं, शायद आपके जीवन में ऐसे लोग आए और उसकी तुलना में दूसरे लोगों के पास नहीं आए. That's a seed. ये एक बीच है. Or maybe somebody gave you something which others didn't get. और शायद किसी ने आकर आपको कुछ दिया
और देखे तो दूसरों को नहीं मिला वैसे. That's a seed. वो एक बीज है. So think about seeds in your life. तो आपकी जीवन की अलग अलग इन बीजों के बारे में सोचो. Sometimes this could have been dreams that you had in your early days. और शायद ऐसे भी होगा कि आपकी शुरुआती दिनों में आपके मन में कुछ स्वप्न थे. और interests you had in your early days. या आपकी शुरुआती दिनों में जिन बातों में आपकी दिलचस्पी थी. Experiences you had in your early days. और शुरुआती दिनों में आपकी जो अनुभव रहे हैं. A seed. वो एक बीज है. Are you understanding? आपको समझ आ रहा है? I wish we had a lot of time. We can give examples on these things. और काश हमारे पास बहुत समय होता कि हम इसके अलग-अलग में उदाहरण दे पाता. But think about the seeds God has put. Already put in your life. और उन बीजों के बारे में सोचो जो परमेश्वर ने पहले से आपके जीवन में डाल दिया है. Make a note of it. उसके बारे में लिखो. Because they are indicators of what God wants to do in your life. क्योंकि ये एक चिन्ह दर्शाते उस बात का जो परमेश्वर आपके जीवन में करना चाहता है. I'll give you a simple example from my own life. और मेरे खुद की जीवन का मैं एक सरल उदाहरण देना चाहूंगा. I became a Christian, meaning I received Jesus just before I turned 13 years of age. और 13 साल की उम्र पूरा होने से पहले मैं मसीही बना. That was a long time ago. वो लंबे समय पहले की बात है. But something very interesting happened. लेकिन कुछ तो दिलचस्प बात मेरे साथ हुई. In that very first year, that means of my spiritual life in Jesus. और यीशु में मेरे आत्मिक सफर में कि शुरुआती समय में ही my aunt who was living in the United States at that time और उन दिनों में मेरी आंटी जो अमेरिका में रहती थी she heard that I had received Jesus. उन्होंने सुना कि मैंने यीशु को स्वीकारा है. I was just a new Christian, new believer. मैं नया विश्वासी था. But that year she was visiting India or something like that. Yeah, visiting India. और शायद उसी वर्ष में वो आंटी जो है भारत आ रही थी और मिलने आई थी. And she sent a Bible to me. और उसने मेरे लिए एक बाइबल भेजा. But it was not an ordinary Bible. और वो भी साधारण बाइबल नहीं था. For two reasons. दो कारणों के लिए. In the Bible, उस बाइबल के भीतर there was my grandmother. That means My father's mother had written a note. और उसमें मेरे दादी ने एक लेख लिखा था. This Bible must be passed on to the sons and descendants of Sundar Raj Raichu. That's my grandfather's name, whom the Lord will call into the ministry. और जो उन्होंने लिखा था कि ये बाइबल जो है ये सुंदर राज के जो बेटे और पीढ़ियों को आगे दिया जाना चाहिए उस व्यक्ति को जो जिन्हें प्रभु बुलाएगा सेवकाई करने. एंड शी साइंड इट 1969 और 1969 करके वहां पर उन्होंने अपने हस्ताक्षर दिए. आई वाज बोर्न वन ईयर बिफोर 1968. डोंट कैलकुलेट. और मेरा जन्म जो है उसके एक साल पहले हुआ 1968. गिनती न करे जवान हो. He added the Javan part. That's a little India, understand? I know. So my grandmother had written. तो मेरी दादी ने इसे लिखा था. Something in her said, buy this Bible. और उसके अंदर कुछ ने किस बात ने कहा कि इस बाइबल को खरीद ले. And it must go to somebody who's going to go into the ministry. और उस ऐसे व्यक्ति के पास जाना चाहिए जो सेवकाई में जाने वाला हो. When she heard that I had just become a Christian. और जब उन्होंने सिर्फ इतना सुना कि मैं मसीह बना हूं. And I don't know, I've just 1 year in faith. और विश्वास में सिर्फ एक साल मेरा हुआ है. She sent the Bible across to me. उसने वो बाइबल सीधे मेरे लिए भेज दिया. I was only 13. मैं सिर्फ 13 वर्ष का था. But this was a very special Bible. If some of you know, it's called the Dakes Bible. और ये बहुत ही खास बाइबल है. यदि हमें से कुछ लोग जानते हो कि डेक्स बाइबल कहते हैं. In those days, it was very difficult to get. और उन दिनों में बहुत ही मुश्किल था इसे पाना. Today it's more readily available. You get electronic versions of it as well. और आज के दिन में बहुत ही आसानी से ये उपलब्ध है और इलेक्ट्रॉनिक माध्यम से भी आप पा सकते हैं. But this was a study Bible. लेकिन ये अभ्यास करने वाला शास्त्र था. This man had spent 40 years of his life
compiling this study Bible. और इस व्यक्ति ने अपने जीवन के 40 वर्ष बिता दिए थे इस शास्त्र को तैयार करने के लिए अभ्यास वाला. And that Bible came to me. और वो बाइबल मेरे पास आया. At the age of 13. 13 साल की उम्र में. It was not available in India. और तब भारत में ये उपलब्ध नहीं था. At that time. उस वक्त. That was a seed. और ये एक बीज थी. Are you understand? आपको समझ आ रहा है? I didn't take the Bible and put it under my pillow and sleep. और मैंने उस बाइबल को लेकर मेरे तकिए के नीचे रखकर सोने गया उस पर. No. नहीं. I read the Bible so much that the pages were almost tearing. और मैंने बाइबल को इतना पढ़ा कि उसके पन्ने लगभग फटने लगे. Studied it, underlined it, wrote notes everywhere. उस पढ़ाई की, उसका अभ्यास किया, यहाँ कहीं पर हमने लकीर खींची, नोट्स लिखे. But that was my Bible school. और वो मेरे लिए मेरा बाइबल स्कूल बन गया. Are you understand? आप समझ रहे हैं? That was God's way of preparing me for the future. ये परमेश्वर का तरीका था मेरे मेरी तैयारी करना भविष्य के लिए. It was a seed. वो एक बीज था. If I had put the Bible under my pillow and और यदि मैंने मेरे शास्त्रों को तकिए के नीचे रख दिया होता, that seed would have not amounted to anything. तो उस बीज का कोई मायने नहीं रहता. But लेकिन I took that seed. मैंने उस बीज को लिया and I put it to good use. और मैंने उसका अच्छा इस्तेमाल किया. Amen. Amen. This is one example. एक और उदाहरण से. So you have to look into the seeds in your life. आपने अपने जीवन में आए हुए बीज को देखना है. What are the things God has been doing? और एक परमेश्वर आपके जीवन में और कौन सी बातें कर रहा है? Pay attention. ध्यान दें. Because God, those seeds are indicators. Of his purpose. वो बीज जो है वो दर्शाते दिखाते हैं उसके उद्देश्यों के बारे में. Amen. Amen. I have to keep time because I set the rule. और मैंने समय पर ध्यान रखना है क्योंकि मैंने नियम बनाया है. Well, let's see. We'll do one or second and third one. Stirring in your heart. और तीसरी बात है आपके हृदय में कुछ तो हलचल. What stirs your heart? कौन सी बात से आपके हृदय में हलचल होती है, उत्तेजना होती है? See, there are different things that different people are passionate about or really interested in. और अलग अलग विभिन्न बातें जिसके बारे में अलग अलग लोग क्योंकि मन में जोश आता है, उत्साह आता है. What stirs my heart may not stir your heart. जिन बातों को देखकर मैं उत्साहित हो जाता हूँ उन बातों से आप नहीं उत्साहित होगे. What stirs your heart? कौन सी बातों से आप उत्साहित होते हैं, आपके हृदय में हलचल होती है? What are you passionate about? कौन सी चीज के बारे में आपके मन में जुनून है? Thank you, Ranjit. Pay attention to that. उस पर ध्यान दे. Because that stirring in your heart is you recognizing what God designed you for. और आपके हृदय में जिस बात को देखकर उत्तेजना हो रही है, हलचल हो रहा है, तब आप पहचान रहे हो कि परमेश्वर आपको क्या करने के लिए बुला रहा है. Look at maybe two more and then we'll continue this tomorrow. और आगे अगले दो देखेंगे, उसके बाद आगे हम और देखेंगे. Recognize the grace of God given to you. आपके जीवन पर परमेश्वर के द्वारा दिया गया अनुग्रह को पहचाने. What is the grace on your life? आपके जीवन पर कौन सा अनुग्रह है? Now, what do we mean by grace? जब हम अनुग्रह कह रहे हैं, इसका अर्थ क्या है? That means God has empowered you in certain ways. इसका अर्थ यह कि परमेश्वर ने आपको कुछ तरीकों में सामर्थवान किया है. You know, some people have the grace to play instruments. और कुछ लोगों के पास अनुग्रह होता है यंत्र बजाने का. I can take the same guitar. मैं वही गिटार ले सकता हूँ. I can stand in the same place. और मैं उसी जगह पर खड़े रह सकता हूँ. I can have the same pose. और मेरे पास वही उनके जैसे पोज हो सकता है. Nothing will come. कुछ नहीं अच्छा निकलेगा. No grace. अनुग्रह नहीं है उसके लिए. For that. वो करने के लिए. I mean, I can work hard. हाँ, मैं मेहनत कर सकता हूँ बहुत. I know three or four chords. और मुझे तीन चार chords पता है. But that will not qualify me from the worship team. लेकिन उसकी वजह से मैं आराधना की टीम में भागी होने के लिए काबिल नहीं हो रहूंगा, योग्य नहीं रहूंगा. That's not the area of grace on my life. और वो मेरे जीवन पर वो अनुग्रह का क्षेत्र नहीं है. But you ask me to share the word of God. यदि आप मुझसे कहो कि मैं परमेश्वर के शब्द को बांटूं, you can wake me up anytime. मुझे कभी भी आप जगा दो.
It just flows. मुझ में से बहकर निकलता है. That's grace. ये अनुग्रह है. So you need to know what grace you have and what you don't have. और आपको जानना जरूरी है कि आपके ऊपर कौन सा अनुग्रह है और कौन सा अनुग्रह नहीं है. And move in your area of grace. और आपको जिस क्षेत्र के लिए अनुग्रह दिया गया है उस क्षेत्र में आगे बढ़ो. Amen. Amen. Sometimes grace is a responsibility. और कभी कभार अनुग्रह जो एक जिम्मेदारी हो सकती है. Like sometimes I don't like to be a leader. और कभी ऐसा है कि मुझे अगुआ बनना अच्छा नहीं लगता. Oh God, I wish somebody else was doing this. Oh, परमेश्वर काश कोई और कर सकता है काम. I just don't like it. मुझे पसंद ही नहीं. Too much responsibility. बहुत ज्यादा जिम्मेदारी है. But I realize it's a grace on my life. लेकिन मैंने जाना कि ये मेरे जीवन पर इसके लिए अनुग्रह है. That grace of leadership is a responsibility. और अगुवाई की जो अनुग्रह है वो जिम्मेदारी है. If I don't step into it, और यदि उसमें मैं कदम न रखूं, If I don't operate in it, और यदि मैं उसमें रहकर काम न करूं, I'll be wasting the grace of God. तो मैं परमेश्वर के अनुग्रह को जाया जाने दूंगा. Is it easy? क्या ये आसान है? It's not. नहीं. Do you enjoy it? क्या आप उसका मजा लेते हो? Not too much. नहीं, इतना ज्यादा नहीं. Why? क्यों? It's very heavy. क्योंकि बड़ा बोझ है, वजनदार है. It's almost like you can't switch it off. और लगभग ऐसा है कि हम उसे बटन दबाकर बंद नहीं कर सकते. Constantly thinking. आपका दिमाग लगातार से सोच रहा है. My time sheet में से I worked 8 hours. और मेरे पन्ने पर मैंने जो रिपोर्ट में लिखा होगा कि मैंने 8 घंटे काम किए हैं. But my mind really hasn't switched off. लेकिन मेरा जो दिमाग है काम करना उसने रोका नहीं है. It's always happening. It's always. क्योंकि हरदम कुछ न कुछ जारी रहता है, हरदम. It comes with being a leader. और ये बात आती है अगुवाई होने के साथ में ये बातें शामिल हैं. But there's a grace for it. लेकिन इसे करने के लिए एक अनुग्रह है. And the grace is more of a responsibility here. और ये अनुग्रह जो है वो आपके लिए जिम्मेदारी है. Amen. Amen. We'll continue this tomorrow. और हम इसे कल आगे पूरा करेंगे. Stand to your feet. कृपया अपने पैरों पर खड़े हो जाएं. So. We're going to learn how to recognize God's call, God's plan. तो हम पहचानने के लिए सीखेंगे कि परमेश्वर की बुलाहट क्या है, उसकी योजना क्या है. We're going to live for it. और हम उसके लिए जीने वाले हैं. Amen. Amen. Why don't you just pray? क्यों ना प्रार्थना करें? God, reveal your plan. कि परमेश्वर तेरी योजनाओं को मेरे सामने मेरे लिए प्रकट कर दे. Reveal your purpose. तेरे उद्देश्यों को प्रकट कर दे. For my life. मेरे जीवन के लिए. Everybody pray. हम सभी प्रार्थना करें. Father, I just pray and ask that you will reveal your plans. पिता, मैं प्रार्थना करता हूँ और मांगता हूँ कि प्रभु तेरी योजनाओं को प्रकट कर दे. Reveal your purposes, God. प्रभु तेरी उद्देश्यों को प्रकट कर दे. For every person here. यहाँ पर हर एक व्यक्ति जो उपस्थित है उनके. God, speak in dreams. ओ परमेश्वर, तू स्वप्नों को दिखा. Speak in visions. और प्रभु दर्शनों के द्वारा बात कर. Let there be a stirring in their heart. कि प्रभु हृदय में उत्तेजना हो जाए. Remind them of seeds you've sown in their lives. और प्रभु उनके जीवनों में जो बीजों को तूने बोया है उसके बारे में उन्हें तू याद दिला. Open up their hearts and minds to the grace you've placed on them. और परमेश्वर अपने हृदय और मनों को खोल दे उस अनुग्रह को देखने के लिए जिसे तूने उनके जीवन पर रखा है. And Lord, we pray that by the time we leave this place. और प्रभु, मैं प्रार्थना करता हूँ कि जब यहाँ पे जाने तक के समय में everyone will have a understanding of your purposes. सभी के पास में एक समझ होगी तेरे उद्देश्यों के बारे में. Every heart will be gripped with divine purpose. हर एक जो प्रत्येक हृदय है वो अलौकिक उद्देश्यों से पकड़ा रहेगा. And that God will impart strategies and ideas on how to go about the doing that. और परमेश्वर, तो उनके मनों में प्रभु रणनीति और ऐसे विचार दे कि इसे कैसे पूरा करने आगे बढ़ना है. We thank you, O God. हम धन्यवाद देते हो परमेश्वर. That every person here कि प्रत्येक व्यक्ति यहाँ जो है was designed for divine purpose. उन्हें रचाया गया था अलौकिक उद्देश्य के लिए. They are your dream waiting to happen. प्रभु, वे तेरे स्वप्न है जो पूरा होने के इंतजार में है. They are your plan waiting to be fulfilled. प्रभु, वे तेरी योजनाएं हैं जो पूरा होने के इंतजार कर रहे हैं. Your Holy Spirit तेरी पवित्र आत्मा will cause this to happen, God. इसे
पूरा करेगा. We thank you. हम धन्यवाद देते हैं. In Jesus' name. यीशु के नाम में. Amen. Amen. Amen.